So I will introduce Watch Out to you, and then Praveen will again take over the actual applications from his own laptop. So let us understand what is Watch Out and what it is supposed to do for us. Next. So we've already spoken about the basic multi-layering, and also it's a multi-display software to show images and visuals on projectors, plasmas, LED walls, or a combination of all. So we've got multiple outputs, or हमारे पास एक स्क्रीन लगा हुआ है. We've got one LED screen in the center. We've got two projectors on the sides. We've got multiple comfort plasmas, and we've got some delay screen. So किस पे क्या आउटपुट देना है? So when we need to predefine, इस पे ये देना है, उस पे वो देना है, and we don't want to do this all through different switches and all of these. So then everything can be put on the timeline, pre-programmed, and all can be fired at one point at the press of a button. Of course, we can have a mix of live feed, PPTs, logos. We can scroll the text on any particular projected area. वो अभी we have a number of other software also to do that. In Watch Out, जितने भी लेयर पे हमको काम करना है उतने लेयर पे काम भी कर सकते हैं फॉर वॉट एवर रिजल्ट वी नीड. एंड वी कैन अवॉइड मल्टीपल प्लेबैक डिवाइसेस, जैसे एक एक में लोगो चला है, एक में ये भी चला है, एक में दूसरा. सो वो सब नहीं करके वी कैन पुट एवरीथिंग ऑन द टाइमलाइन एंड जस्ट प्रेस ऑफ अ बटन, थिंग्स कैन बी चेंज. नेक्स्ट. सो इफ यू गॉट थिंग्स ऑफ डिफरेंट एस्पेक्ट रेशियोज ऑन द स्क्रीन, देन दे कैन बी प्री प्री प्रोग्राम. इस पे हम अगर इफ यू गॉट 4:3 प्रेजेंटेशन, तो 4:3 प्रेजेंटेशन के साथ में हम क्या क्या मिक्स करेंगे, या 16:9 के साथ क्या मिक्स करेंगे. सो ऑल दो डिफरेंट टेम्पलेट्स कैन बी थॉट ऑफ एंड प्लान, एंड देन वी कैन रन द शो. नेक्स्ट. Kunal ji, quick question from Siddesh. How many output screens can we have in one watch out? In watch out, so see the output goes in terms of the number of pixels. Like we've got servers where we can have four outputs of 4K. So up to 16,000 pixels we can have in terms of output. So one 4K, we could have two different screens which can be combined, or we can have four pillars which are all configured through one output of the server. So, or if we are using it differently for, so if we are using one output for projectors, one output for your comfort, this, then we essentially we've got four outputs. So either we use it or divide it in terms of pixels if it is only the LED screen, or if they are different devices, then we'll have to use different outputs. So in terms of mapping as well, same thing applies. Yeah, so what, so if we've got four projectors, if we are mapping four projectors, we can have four outputs from one server. Now few servers also support six outputs, but to be safe, it is four outputs of 4K is comfortably used. Perfect. Now one simple basic example, you've got this one single screen where your right hand side bottom corner you've got one AV which is playing. The same screen you just want to divide, we just go up and you got your live feed which is in your portrait form. Then you got your logo below, you got your PPT, and then left you got your holding slides. You'd go to the top left slide where you got your live feed. On the left here you got two podiums. So just to avoid the mirroring and the ghost, we were just toggling it left and right. So live feed window can be to in the right hand side corner or the left hand side corner, along with live cropping to get it portrait form. Your logos can go anywhere, your holding slide can go anywhere. So, or we've got your live feed, your second slide is where you got the live feed of the speaker along with the text and all. And we can toggle between all of these very easily. So this is one of the very basic applications with Watch Out. Next. Also, we can have different kinds of shapes, like your panoramic or curved shapes or oval and full circles. So all of those can also be derived using the Watch So Out. quick question for Mark. Can we put two camera input in watch out server? If not, then we can we put a master camera out putting video mixer? So Mark, I think it would take only one input, right? No, I don't. Let me answer this. We can have multiple inputs, and to avoid the delay or latency of the camera, because when we take the signal from the video camera to the video mixer and then to the watch out server, the delay is more, because
every point of intersection will have about 1 to 2 frames of delay. So even video mixer will typically have about 1 to 2 frames of delay. So to avoid that delay or latency of the video mixer, we usually take two inputs. One input is, you know, we have a dedicated camera for the speaker, which is mainly, so most of the time when we're showing the live feed, we are using that. But if we want to show somebody's entry exit for awards or a Q&A, at that point we will take the input from the video mixer. And so if we've got three cameras onto the video mixer, so we will use the input from the video mixer, and we will keep switching between the video mixer and the single camera from the watchout server itself. Right. This is to avoid the delay for the close-up, because the maximum lip sync problem it is shows there. Maximum on that. Yes, right. Yes. You go direct, basically. You go direct for one single camera. We go direct. Right. And higher the resolution. So if you are using a 4K camera, then you know your delay is bound to be more, because it is that much more of signal processing. If you use a 1280x720 video camera, your delay will be less, but your picture quality, you will lose picture quality, but you will, even your latency is reduced. So that much of delay is reduced. Tell me, would you remember what is the size of this LED wall shown in the This is about 100 by 10. Right. So, you know, Tushar Tavre has a good question. I think he's trying to weigh the options of using a J6 versus a watchout. Can this be achieved in J6? So what was the pixel size of the wall typically? This was a 3.9 mm. So this would be like more than 4,000? A 3.9 mm for 100 feet is, 10 feet is 768. So it's almost about 8K. 8K, wow. So this would definitely not come on a J6, right? No, J6 is up to, it will support up to 4K. But and you know, so you have a screen where this is your holding slide, but then at times you have different images, so you use this like two images, four images, six images or something, then it is very easy to since the screen is configured through the outputs of watchout, and then to splice and pre-split, it is very easy, or even to change the, have different content on different parts, or have a single thing on the entire thing. So can it also be made in parts, or the content has to be made in one big piece in this case? The content can be a single, and the splicing is done from the outputs. Okay. So the same image you got up, and this is again something like a 76 feet by a 13 or a 15 feet high screen. So this is a curved screen where you got multiple layers. You got your live, your title, your this countdown timer. There is a graphic window around your live feed and your PPT. And then we have the next slide. Yeah, immediately after this, we have the holding slide of the entire thing. So in the earlier slide, we had multiple inputs coming in of the PPT and the other things, as well as, you know, we want to change to the holding slide. It becomes very easy with this for whatever size of the screen. Also, you know, cropping, so live cropping, usually your video camera will have a landscape form. It's a horizontal format, but if we want to have live feed on vertical pillars, like you see in this example, you got a screen and pillars, then we can crop the sides and have the exact desired portion, map it and put it where we need it. So that's a very good efficient feature and for live cropping. So talking about these vertical, you know, camera inputs that we see here, these are also nowadays used a lot in concerts. If you see, you know, they do vertical kind of screens which are focused only on the main headliner or the singer. Can that also be achieved without using watchout? There would be some other softwares, but you know, you need something which will allow you for a live cropping without any kind of aspect ratio distortion. Otherwise, right. if you have your landscape form of, because the cameras will always use your landscape format. और उसी को अगर हम उसको प्रेस करके वर्टिकल में कर देंगे तो पूरा चपटा हो जाएगा वो. सो सो वी नीड टू क्रॉप इट एंड प्लेस इट रियल टाइम. राइट. सो डोमिनिक यहाँ पे गया, J6 में भी आपको क्रॉपिंग का ऑप्शन मिलता है सॉफ्टवेयर. राइट जी. So Dominic wants to know, what is the minimum ideal screen size for a watch out? So I think Dominic also, apart from just size, there are so many other functions. It totally depends what you want to do, but I'll let Kunalji answer that. Yeah, see, watch out screen, for a large screen, you definitely need watch out or something which will give multiple outputs, which like a splicing, and to be able to configure a single large screen. So watch out is not the end yet. It's not the only thing. It is one of the most popular things
and something that we are using, which is why we are promoting Watchout, but it is not, otherwise you got other applications as well. And it's, there's nothing like a minimum size, because Watchout is a show running software as well. It's a software and hardware. So if you have a very complex timeline, and if you feel comfortable to run even a 16 by 10 or a 20 by 10 shows, we've run with using the Watchout server. So it is more about the comfort of running the show. And for very large applications, you know, where your outputs are going beyond 4K, it is easy to configure the screen using Watchout. It is not that it is something inevitable. Again, just like you said in the concert, so the same live feed, we're using two different cameras to show the same live feed. So center screen, we are showing the live feed from one camera, whereas the pillars, we are showing live feed from the other camera. This was done mainly to avoid the cascading and the mirroring effect, you know, the image and image effect, what you call. So we can have multiple cameras, and we can have the feeds going on different display devices as well. So different screens can, so if we've got three capture cards in our server and we've got three cameras, and then all the cameras, so all the screens could show different camera angles. So Ryan has a question, can we run all this in Resilium instead of Watchout? I'm not sure about Resilium, but how do you capture three different cameras into Resilium, and how do you, so one single camera capturing and showing is fine, but the kind of speed that you would usually get, you know, from the, because Resilium, if you're using it through a very high-end server, then yes, it would be possible if you're using through a proper media server and then you're doing it. But Resilium has its limitations, and Watchout for bigger screens or better for bigger configurations, Watchout is the preferred thing. Quick question, Anand Pillai. I agree Watchout can take in multiple layers, but what's the advice safe number of layers so we can plan the show content accordingly? No limitation. The operator too, to keep minimum layers to avoid chaos or any sort of crashing. Sir, ye sara depends hai aap jo content la rahe hai uske file format pe. Agar aapka file bahut smooth chal raha hai to aap usko wahi file aap multiple layers pe chalaoge kuch problem nahi aayega, lekin hum logon ne jo problem face kiya hai ki कहीं कहीं फाइल फॉर्मेट में प्रॉब्लम होते हैं कि सिंगल लेयर पे वो फाइल चल रहा है, पर जहां पे हम लोग लेयर्स बढ़ाते हैं वहां पे वो सर्वर क्लैश होना स्टार्ट करता है। नहीं, बट तभी भी कितने लेयर्स तक कर सकते हैं? सर मैंने 38 लेयर पे किए। वाओ, हां 38 लेयर पे किए। ओके, यू नो in this event for multiple camera, you have used online video mixer, and from that feed to the Watchout, ये configure कैसे किया है? Yeah, this was one of this was direct, but that time we didn't have the Watchout servers with multiple input selection. Praveen was there at the show. Praveen, आपको याद है कैसे किया था ये? एक switcher से था और एक Watchout था, या multiple capture था ये? Yeah, gauging by the actress, this shows very long ago. नहीं, हम लोगों ने दो input लिया था यहाँ पे, जो center पे चल रहा है वो mix camera था, और जो crop किया है ना वो सिंगल कैमरा इनपुट लिया था, जो कंपोजिशन हमको चाहिए था वो सबसे दो कैमरा इनपुट लिया था यहाँ पे। कैन यू यू नो सो डोमिनिक सेज़ द एडवाइस टू ऑल इज टू इंश्योर यू शेयर फाइल्स इन लेयरिंग कंटेंट इन एडवांस विद द टीम। ऑफ कोर्स आई थिंक डोमिनिक सेज़ स्टैंडर्ड थिंग फॉर एनीवन, वी आर कमिंग एनीथिंग, या फॉर एनीवन एंड एनीथिंग। प्रवीण, ऐसे कोई इनपुट फॉर्मेट्स है जो हमको अवॉइड करना चाहिए? सुशांत भट्ट का ये सवाल है। वी कमिंग टू फाइल फॉर्मेट्स फॉर एवरीथिंग। और प्रवीण, ये जब तुमने रिजोल्यूम और किया, उसमें फाइल फॉर्मेट उनका सपोर्टिंग बताया था क्या? बताया था, डीवीएक्स फॉर्मेट बताया था ना। ठीक है, सो फॉर वॉचआउट वी विल कम टू द फाइल फॉर्मेट्स एंड एक्सटेंशंस फॉर वॉचआउट। राइट, हाउ कैन वी प्रिवेंट मिक्सिंग ऑफ मल्टी कैमरा सेटअप वाया वॉचआउट? राहुल सिंह इज आस्किंग। मल्टी कैमरा सेटअप यानी दैट मेनी इनपुट्स इनटू वॉचआउट यू हैव टू टेक, बट व्हाट हैपेंस जो मल्टी कैमरा सेटअप के साथ यू आर आल्सो कम्युनिकेटिंग द कैमरामैन इज यू नो प्रीडोमिनेंटली ही इज ऑन अ डिफरेंट क्लियरकॉम सेटअप वेयर ही इज स्पीकिंग टू फाइव और सिक्स कैमरामैन, सो वो उसका जो काम है टू सिलेक्ट द बेस्ट कैमरा एंगल फॉर दैट एंड आल्सो फ्रॉम द रिकॉर्डिंग पॉइंट ऑफ व्यू। यहाँ पे अगर वॉचआउट ऑपरेटर को बोल दिया कि आप कैमरा सिलेक्शन भी करो और शो रनिंग भी करो, देन यू नो ही उसको प्रॉब्लम हो जाएगा। सो आई वुडंट वांट माय ऑपरेटर्स टू बी फोकसिंग ऑन मोर देन टू इनपुट्स फॉर दिस, एंड इफ देयर आर
ठीक है, अगर आप चार कैप्चर कार्ड लगा के चार कैमरा कर लो, लेकिन वॉचआउट ऑपरेटर शो रन करेगा या चार कैमरामैन के साथ बात करते करते वो लाइव स्विचिंग करेगा? सो अगर ठीक है, अगर दो ही कैमरा करना है, इन योर एप्लीकेशन योर पर्पस इज यू नो ओनली टू शो ऑन द स्क्रीन एंड नॉट फ्रॉम द रिकॉर्डिंग पॉइंट ऑफ व्यू एंड यू डोंट, सो देर आर टू यू नो स्टॉप ब्लॉक्स, लाइक एक कैमरा आपने फोकस करके रख दिया हेड टेबल अपना जो पैनलिस्ट पे जो चार जन का कंबाइंड शॉट दिखा रहा है, और एक कैमरा आपने फोकस कर दिया है पोडियम पे और उसी के अंदर स्विच करना है, तो यस दी वॉचआउट ऑपरेटर विल, लेकिन अगर कैमरामैन को बोलना भी है कि नहीं आप ये जो पैनलिस्ट है उसमें से जो बात कर रहा है उसको पैन भी करो और उसको तुम अभी ये क्लोजअप जाओ उसको लॉन्ग शॉट भी आ जाओ, तो वो मुश्किल है. बट इफ देयर आर टू स्टैटिक कैमरास एंड इफ वी वांट टू डू इट इफ वी हैव गॉट टू कैप्चर कार्ड्स दी वॉचआउट ऑपरेटर कैन डू इट. राइट Kunal Rathore, you know, I told you already, I think we discussed this yesterday, Kunal, that backups is totally your call and any good vendor partner will have the right backup. So yes, having a backup server, etc. is totally a personal discussion. So I'm not going to get into that. One gentleman, I'm not taking his name, wants to know why is it important to have content in pixels and not in aspect ratio. आप कुणाल जी प्लीज इनके घर पे जाइए, बिकॉज हम अभी कल की बात आप वापस आज कर रहे हैं. माय फ्रेंड इट्स वेरी इंपॉर्टेंट टू हैव इट इन द पिक्सल रेशियो सो यू गेट इट प्रॉपरली एज टू एज. इफ आई जस्ट टेल यू 16:9 और 4:3 दीज आर रैंडम रेशियोज, यू विल अल्टीमेटली नॉट गेट इट एज अनलेस योर एलईडी साइज यू आर यूजिंग अ सिंगल स्क्रीन एंड द साइज इज बैंग ऑन टू दैट पर्टिकुलर एस्पेक्ट रेशियो राइट डाउन टू एवरी mm. Then you're going to get it right. Otherwise, it definitely will be stretched. We'll have black lines, something or the other. Okay, I'll just try to answer him as well as the other. 16:9 ratio could also be your 1280:720. और yeah. अगर सिर्फ वो एस्पेक्ट रेशियो के हिसाब से आपने वो उसमें बनाया हुआ है कि 16:9 में बना दिया, आपको पता नहीं पिक्सल रेशियो एंड यू हैव अ वेरी ह्यूज स्क्रीन इन द सेम एस्पेक्ट रेशियो 16:9 है, मगर आपका 30 feet by 16 feet का अगर आपका स्क्रीन आपने किया है या आपका पिक्सल बहुत ज्यादा है, आपने 4K को 16:9 में किया है आपने, लाइक 3840x2160 और 16:9 में ही अगर आपने बनाया हुआ है फॉर यू नो 1280:720 तो योर एस्पेक्ट रेशियो इज सेम बट पिक्सल इज टू मच मोर, यू कैन हैव अ प्रॉब्लम, या यू वोंट गेट अ गुड इमेज ऑन द स्क्रीन. सो व्हिच इज व्हाई यू नो यस्टरडे वी हैड अ डेडिकेटेड स्लाइड वेयर वी ट्राई टू डिफरेंशिएट बिटवीन योर एस्पेक्ट रेशियो एंड द रेजोल्यूशन. Okay, this gentleman is going to get a dinner date with you separately, Kunal ji. But anyway, let's move forward. As long as he is the host, I am willing to go. ये देखो, ये गुजराती बराबर आप सही बोल रहे हो बिल्कुल, हाँ ये सही है. So this is one more example, you know, where we've got multiple projectors used. So using watchout with LED screens, using watchout with projectors, you've got multiple projectors, which may PPT है. लेफ्ट राइट में क्रॉपिंग करके जो लाइव फीड आ रहा है, सो यू नो योर प्रोजेक्टर एलईडी इज जस्ट योर डिस्प्ले डिवाइस, द वे यू कॉन्फिगर द स्क्रीन एंड द वे यू रन द शो इज फ्रॉम योर हार्डवेयर एंड सॉफ्टवेयर. सो वॉच आउट इज योर हार्डवेयर एंड सॉफ्टवेयर, इट इज इट डजंट डिपेंड अपॉन आप किस पे दिखा रहे हो वो. सो लेट इज नॉट बिकॉज ये भी क्वेश्चन आते हैं दैट ये वॉच आउट जो हम प्रोजेक्टर पे कर सकते हैं, एलईडी पे कर सकते हैं, प्लाज्मा पे कर सकते हैं, किस पे यूज कर सकते हैं. सो so this will again you know answer jo apna question tha that how do you make content. Now if we have a you know very panoramic screen and we want to make some content for it, or agar shoot agar stock footage hum kar rahe hai, agar jaise 4:3 ya 16:9 ka agar stock footage hai aur screen hamara 30:10 hai to 3:1 ratio mein hamara screen hai, so then cropping from top and bottom we are able to stretch it to some extent. अगर हेडरूम अगर बहुत ज्यादा है तो ज्यादा क्रॉप करके हम उसी को फुल स्क्रीन कर सकते हैं, और लेकिन अगर क्रॉपिंग पॉसिबल नहीं है एंड आपको नया शूट करने का भी ऑप्शन नहीं है, देन यू नो यू कैन हैव मल्टीपल इमेजेस टू मेक दैट वन स्क्रीन. सो दैट इज ऑल अप टू योर कंटेंट मेकर हाउ ही चूजेस टू डू दैट. ऑल्सो इफ वी वॉन्ट टू शूट फॉर अ पैनोरामिक स्क्रीन, तो कैमरामैन को पहले ही बोल के अगर ऊपर नीचे से हम अगर उसको उतना मास्क बना के शूट करेंगे, सो आवर मेन कंटेंट will be there in that you know 3:1 ratio ka agar humne utna mask kar diya and then usko crop karke hum edit karenge, then we can also shoot for fresh content in that kind of panoramic aspect ratio. So just giving this example, if we have a 30:10 led screen, agar ye 3.9 mm screen hai, our pixels will be 2304 by 768, or पीपीटी को भी अगर हमको फुल स्क्रीन पीपीटी चलानी है तो वही अगर
एस्पेक्ट रेशियो में हम अगर पीपीटी बना के एक टेम्पलेट बना के हमने दे दिया क्लाइंट को, देन वी कैन रन यू नो फुल स्क्रीन पीपीटीज. तो उसके लिए अगर आपने पिक्सल रेशियो में नहीं भी नहीं बनाया, अगर आपने प्रॉपर रेजोल्यूशन में पीपीटी बनाया तो देन वील बी एबल टू रन इट. लेकिन अगर उतने पिक्सल रेशियो में अगर बनाया देन इट इज मच बेटर, बट अदरवाइज 3:1 रेशियो में पीपीटी बना के हम रन कर सकते हैं. सो फॉर दैट योर एस्पेक्ट रेशियो इज गुड इनफ फॉर अ स्टैंडर्ड स्क्रीन. लेकिन अगर बहुत बड़ा स्क्रीन है देन वी नीड टू हैव द पिक्सल्स ऑल्सो इन माइंड. These are very wide, and panoramic screens could be any size or format. You could have 100x10, 150x12, ya koi bhi lamba bada screen. Or these days we also have the 270-degree screen formations. So, utna bada screen, ek hi server se agar 200 feet, 300 feet ka screen hai, to ek koi bhi controller ek server se nahi chalega. So we need to understand that maximum kitna output pe hum content bana sakte hain, kitna output pe hamara server chalega. And you know where we need to split. So whether we need to, agar uske paas agar sirf 2k ka hi agar server mein capacity hai, then we'll have to split in terms of every 1920 pixel or 2048 pixel pe humko split karna padega. If the system allows 4k, then you know 384 after every 3840 pixels we'll have to split. So if we've got 16,000 pixels, then every 4,000 pixels we'll have to split, and then play karte waqt usko stitch karke run hoga. So if we've got a 150, like this is an example, if you've got a 150 feet screen, we can have five parts of about 30 feet. Next slide. So this is or a event example. Agar is tarah ka screen hai, to us, for every wo jo success hai aur jo squares hai, to uske hisab se content bana ke usme wo divide karke. So the content is made as per the pixels of each screen, and then it is you know loaded to the server, and then the show is run. So pura aapka अगर 150 feet का स्क्रीन है तो पूरा 150 फीट का सिंगल कंटेंट भी आपका बनेगा नहीं. तो कितने बिकॉज इफ वी आर यूजिंग से अगर 2.9 mm पिच हमने 150 फीट के लिए किया, देन वी आर गोइंग टू बियॉन्ड अबाउट 15,000-16,000 पिक्सल. सो एडिटिंग में भी कोई 16,000 पिक्सल पे एडिट करेगा नहीं. सो वी हैव टू डिवाइड द इमेजेस इन द वीडियोस पिक्सल टू यार. द अदर थिंग जस्ट आई वाज सेइंग दैट कितने पिक्सल पे हम डिवाइड करेंगे. सो here we need to understand that a lot of companies kya karte hain, agar aapka 8000 pixel ka screen hai, unka processor sirf 4000 pixels ka hi hai output, to 4000 pixel ko scale kar dete 8000 pe. To agar 4000 ko 5000 tak scale kiya to problem nahi aayega, lekin agar aap 4000 ko agar scale karte hain 8000 pe, to your image will really look pixelated. To aapko कंटेंट भी अगर आपको 4K का आप स्क्रीन यूज कर रहे हो तो ट्राई एंड मेक 4K कंटेंट. बट आपने इतना बड़ा स्क्रीन किया 1920 रिजोल्यूशन को अगर हम उतना स्केल करके अगर ये बड़े स्क्रीन पे दिखाते हैं फॉर टू एंड वी ट्राई टू स्केल इट टू 8000 पिक्सल समथिंग, देन द इमेज विल डेफिनेटली पिक्सेलेट. तो एक फर्स्टली कंटेंट ऑल्सो वी नीड टू मेक एज पर द स्क्रीन रेजोल्यूशन, एंड ऑल्सो वी नीड टू हैव सफिशियंट हार्डवेयर. So we need to have that many outputs from the watchout server and so many controllers which will go as per. So we always run screen on real pixels, that jitna pixel resolution hamara LED hai utna hi pixel ka hum output dete. We don't really go into scaling, that 4000 ka hi hamare paas ek hi 4K controller hai, to 4K input leke hum usko 8K ka output dete. We never do that. And plus we are trying to do hot backup. So for every controller which is used, we'll have one controller for backup. So if we are actually doing 16,000 pixels, then we'll have 4 plus 4. So one controller is giving 4K. So agar 16,000 pixel hai, so we will actually have 8 controllers of 4K. So these are some images, you know, which are used, some events which have been done using watchout. This previous thing was your 270 degree ka screen kaise hota hai. So the length of the screen totally pura three sided I think was almost about 180 or 200 feet. This to uska bhi sab content split karke banaya hua tha. I will ask Praveen to take us through the file formats and extensions for watchout, and he will give us some actual demonstrations of watchout. Over to you, Praveen. राघव सर ने पूछा था कि कोडेक के बारे में बात करो करके,
वो मैं एक्सप्लेन करने का ट्राई करता हूँ कि जो मुझे मालूम है कोडेक क्या होते हैं, वो ट्रेनिंग में हमने सीखा था. बेसिकली कोडेक क्या होता है कि लाइक आप कैमरा पे शूट कर रहे हो, आपका कैमरा है 4K या HD का कैमरा है, आप पूरा इंटरव्यू है या जो भी शूट कर रहे हो उसका मेमोरी में रिकॉर्ड हो जाता है. सो जो फाइल बनता है उसको बोलते हैं अनकंप्रेस फाइल. वो अनकंप्रेस फाइल आप एडिटिंग कंसोल पे लेते हो, आप उसपे थोड़ा कुछ कलर करेक्शन, ब्राइटनेस थोड़ा बहुत एडजस्ट करके, कुछ टाइटलिंग वगैरह करके आपका एडिटिंग कंसोल पे आपका सेटअप रेडी हो गया. अभी वो फाइल रेडी हो गया, अभी आपको उसको रेंडर करना है. तो कोई भी सॉफ्टवेयर लाइक आफ्टर इफेक्ट्स हो गया, फाइनल कट हो गया, एक्सपोर्ट करते हो, रेंडर करते वक्त आपको पूछेगा फाइल फॉर्मेट. अगेन वो फाइल फॉर्मेट के अंदर वो आपको और एक पूछेगा कि इसमें आप क्या कंप्रेशन यूज करना चाहते हो. सो क्या जो कंप्रेशन आप लेके उसको कंप्रेस करोगे फाइल को, जनरली रेंडर करता है वो फाइल को कंप्रेस करता है. सो वो कंप्रेशन को बोला जाता है कोडेक. अभी बहुत सारे कोडेक अवेलेबल है मार्केट में. आप डिपेंड आप वो फाइल किस चीज के लिए यूज करना चाहते हो. वो फाइल आपको यूट्यूब पे अपलोड करना है, किसी को मोबाइल में देना है, यूट्यूब पे अपलोड करना है, तो आप हैप कोडेक यूज नहीं कर सकते. अगर आपको मोबाइल में किसी को देना है तो 3GB, पहले 3GP चलता था, MP4 अभी चलता है. सो डिपेंड वो फाइल आपको कहाँ पे यूज करना है. अगर आपको नेटवर्किंग पे किसी को इंटरनेट पे भेजना है तो उसका बैंडविड्थ कितना है, वो सारा डिपेंड करता है आपको फाइल एक्सपोर्ट करते हो. सो बेसिकली MP4, MOV ये आपके कोडेक नहीं हुए, WME कोडेक नहीं हुए, कि MP4 फाइल बनाने के लिए आपने क्या कंप्रेशन यूज किए वो आपके कोडेक हो गए. लाइक अभी यहाँ पे एग्जांपल है MP4 ब्रैकेट में H.264, तो मैंने MP4 फाइल बनाया H.264 कंप्रेशन के साथ. अभी MP4 आप MPEG में भी बना सकते हो. सेम चीज यहाँ पे आप लोग होता है MOV आपका कंटेनर हो गया, MOV कोडेक नहीं हो गया. सो MOV बनाने के लिए आपने क्या कंप्रेशन यूज किया है, हैप कोडेक यूज किए, लाइक आपने एप्पल प्रोरेस के कोडेक यूज किए, एप्पल प्रोरेस भी यूज करोगे तो भी आपका फाइल MOV बनता है. अगेन आपको अगर ट्रांसपेरेंसी निकालना है तो आपको एनिमेशन कोडेक यूज करने पड़ते हैं तो भी आपका फाइल एक्सटेंशन MOV बनता है. सो बहुत सारे कंप्रेशन अवेलेबल है, बहुत सारे सॉफ्टवेयर बहुत. लेकिन अभी यहाँ पे हम लोग पर्टिकुलर वॉचआउट की बात करेंगे तो वॉचआउट के लिए पहले हम लोग H.264 कंप्रेशन बहुत यूज करते थे. अभी यहाँ पे आपको हैप कोडेक बहुत आसानी से और बहुत स्मूथली चलते हैं वॉचआउट के अंदर. और जो भी अभी आप मोस्टली अभी आपने जितने भी शो किए रहेगा तो आपका ऑपरेटर बोला रहेगा कि हमको हैप कोडेक दे दो, क्योंकि हैप कोडेक बहुत कंफर्टेबल है वॉचआउट में प्लेबैक करने के लिए. अगेंस्ट वो कंप्रेशन वो फाइल के अंदर आपने फ्रेम रेट क्या रखा है, आपने बिट रेट क्या रखा है, बहुत सारी चीजें मायने रखती है आपका सर्वर क्लैश नहीं होने के लिए. तो ये था कंप्रेशन कोडेक. जी थैंक यू प्रवीण, आई थिंक दिस इज हेल्पफुल. अभी हमेशा मैं आपको कुछ सॉफ्टवेयर का एक ओवरव्यू दिखाता हूँ जो एक ट्रेडिशनल वॉचआउट का जो तरीका है, उसके अलावा हम लोग वॉचआउट में क्या कर सकते हैं वो मैं बताता हूँ. एक मिनट मैं प्रोजेक्ट ओपन करता हूँ. सो गाइस दिस इज द लास्ट सेक्शन अबाउट द वॉचआउट. लेट्स कम एंड क्विकली एक्सप्लोर द पॉसिबिलिटीज दैट दिस अमेजिंग सॉफ्टवेयर एंड सिस्टम्स हैव टू ऑफर अस वंस. यस दिस इज अबाउट वॉचआउट एंड मैपिंग. Absolutely. Yeah, so some basics of mapping, kya hota hai and the possibilities with watchout. Okay. So watchout basically ye watchout rehta hai. Watchout actually software hai. Aur watchout software bhi unke server banate hai. But abhi yahan pe India mein particular Mumbai mein kya ho raha hai ki hum log license ki kharid rahe watchout se, but servers jo hai hum log hamare customized assemble karte hai. So basically abhi ye jo dikh raha hai aapko ye production ye jo chal raha hai wo production machine hai. वॉचआउट में क्या होता है कि प्रोडक्शन मशीन रहता है और एक डिस्प्ले मशीन रहता है. तो जनरली प्रोडक्शन मशीन में आप जो भी प्रोग्रामिंग करोगे आप यहाँ पे करोगे, थ्रू नेटवर्किंग ये कमांड देगा डिस्प्ले मशीन को और डिस्प्ले मशीन आपकी कनेक्टेड रहेगी आपके डिस्प्ले आउटपुट को, लाइक LED, प्रोजेक्टर, प्लाज्मा. सो डिस्प्ले मशीन का मेन काम होता है कि जो आउटपुट देगा. इवन डिस्प्ले मशीन में आपके कैप्चर कार्ड भी कनेक्टेड रहते हैं, लाइक HD वीडियो के लिए डेटा पथ के कैप्चर कार्ड रहते हैं, आपका लैपटॉप का प्रेजेंटेशन देने के लिए. और ये सारे नेटवर्किंग बेस पे चलते हैं. और जनरली डिस्प्ले मशीन में ये भी बहुत इंपॉर्टेंट रहता है कि आपका क्या ग्राफिक कार्ड लगे. अभी किसी ने सवाल पूछा था कि कितने आउटपुट मिल सकते हैं. पहले हम लोग जब भी वर्जन 5 से हम लोगों ने शायद वॉचआउट स्टार्ट किया था तो हमारे पास सिर्फ 4 आउटपुट का ही ऑप्शन था, वो भी 3 HD और 1 नॉर्मल. वो HD को मतलब मैं 3 HD निकाल सकता था. बट अभी थोड़ा टेक्नोलॉजी अपग्रेड हो गया है तो हमारे पास अभी जो सर्वर है जिसमें हम 4 4K के आउट ले सकते हैं 60 Hz पे.
इवन हमारे पास एक मशीन ऐसा भी है जिसमें हम लोग 6 आउटपुट ले सकते हैं 4K पे 60Hz पे 3840x2160। सो मैं 6 कंट्रोलर 4K के कनेक्ट करके उतना बड़ा वॉल वॉच आउट पे ले सकता हूँ। तो ये हो गया बेसिकली सॉफ्टवेयर का और हार्डवेयर का। तो सॉफ्टवेयर में आप जैसे ओपन करते हो आपका मेन टाइम लाइन आता है यहाँ पे। यहाँ पे क्या होता है कि मेरे लिए 0.1, अगर मेरा माउस आप देख रहे हो, ये एक्स और ये वाई एक्सिस, मैं एन नंबर पिक्सल में ऊपर जा सकता हूँ, माइनस वाई प्लस माइनस एक्स प्लस एक्स, अनलिमिटेड है, आप कहीं पे भी उसको प्रोग्रामिंग कर सकते हो। तो बेसिकली अभी क्या होता है, मैं यहाँ पे अज्यूम करता हूँ कि आपको वॉचआउट का बेसिक मालूम है, क्योंकि वो अभी वॉचआउट तो बहुत कॉमन हो गया है। तो अभी मैं कुछ ट्रेडिशनल तरीका छोड़ के कुछ हटके क्या कर सकते हैं वॉचआउट में, वो दिखाने का ट्राई कर सकता हूँ। मे भी आपको शायद कुछ मालूम भी रहेगा कुछ कुछ लोगों को इसके बारे में। तो बेसिकली वॉचआउट में क्या होता है, स्टेज बनता है हमारा स्टेज। अगर आप स्टेज के सेटिंग में जाओगे तो वो आपको रिजोल्यूशन वगैरह पूछता है। एक मैंने कस्टमाइज स्टेज बनाया है 2304x768 लाइक अपना 30x10 का स्क्रीन पर, तो ये स्टेज बनता है। तो ये स्टेज जो बना है, ये जो मेरा डिस्प्ले आउटपुट रहेगा उसको आईपी को मुझे उसके ऊपर आईपी डालना पड़ेगा। तो यहाँ पे एक कंडीशन रहता है कि जो स्टेज का रिजोल्यूशन है और आपका डिस्प्ले का पर्टिकुलर वो आउटपुट है वो सेम रिजोल्यूशन के होने चाहिए, अदरवाइज वो वॉचआउट उसको सपोर्ट करेगा नहीं। तो ये वॉचआउट का एक बहुत बड़ा टर्म्स एंड कंडीशन है कि आपका आउटपुट का रिजोल्यूशन का ही स्टेज यहाँ पे बनना चाहिए। ओके, जो मेन टाइम लाइन है क्या करते हैं, अभी यहाँ पे वॉचआउट शायद आपको मालूम रहेगा, बट वॉचआउट है ना बेसिक बेसिक ट्रांजिशन इफेक्ट भी अलाउ करते हैं। आप देख रहे हो राघव सर जी, बिल्कुल। And I think everyone is busy watching. Nobody has posted any questions. नहीं, वही। So, यहाँ पे आपको ट्वीन में अराउंड 1, 2, 3, 5 इफेक्ट मिलेंगे जो आप उसको अलग अलग आप उसको कस्टमाइज उसको सेट भी कर सकते हो। लाइक अभी ये मेरा इफेक्ट है, ये आ रहा है यहाँ से इफेक्ट आ रहा है, अभी मैं क्या करूंगा, मुझे इसका एंगल चेंज करना है। ये मुझे एंगल चेंज करना है, तो ये मेरा एंगल चेंज हो गया, राइट। तो एंगल पे सेट करना है, अभी ये सेट किया मैंने इसको, इसको चला दिया ये एंगल। तो यू नो इसके लिए कुछ ज्यादा हार्ड वर्क का जरूरत नहीं, कुछ रेंडरिंग करने का जरूरत नहीं, आप सिर्फ इमेजेस लाके दो, आपका काम बन जाएगा। एंडलेस पॉसिबिलिटीज गाइस विद दिस सॉफ्टवेयर, आई थिंक इट्स हाउ क्रिएटिव यू वांट टू बी is up to you, and how much in time you give all your data is also equally important. Can we see a couple quickly, Praveen, just show a couple of other possibilities. Okay. एक मेरे पास यहाँ पे एक इमेज है, Kunal ji, a quick question in the meanwhile, while Praveen prepares this. Yes. Kabir and a few others want to know what is the difference between senders and video processors. I guess he means sending cards and video processors. That's a earlier sab sirf processor pe kaam karte the. So your processor was something which would give you a combination of your video switchers. So your processor would take in a couple of your inputs, and it was also able to configure the screen and give the output. So processor ke andar sending card lagte the, but overall usse it was affecting because they were not such good video processors, aur usme delay bhi badhta tha. So nowadays what we are trying to do is we are using sending card, jo jaise like the 4K controller jo RNK and the 600 and 660, they are only sending cards. So watch out se hum log we are giving the द डिफाइंड आउटपुट, जितने पिक्सल का आउटपुट है उतना ही आउटपुट हम सेंडिंग कार्ड को देके स्क्रीन पे देते, द इमेज क्वालिटी इज मच बेटर एंड देयर इज लेस ऑफ लेटेंसी ड्यू टू दैट, सो वी आर अवॉइडिंग द प्रोसेसिंग पार्ट फ्रॉम दैट वीडियो प्रोसेसर। ग्रेट, सो प्रवीण बैक टू यू। ओके, सो मेरे पास एक यहां पे एक इमेज है, किसी का रिक्वेस्ट है कि इसमें एक पीआईपी इफेक्ट दिखाइए प्लीज। दिस इज समथिंग पीआईपी जैसे ही है, ये पीआईपी जैसे ही है। मेरे पास एक इमेज है, ठीक है, और सेकेंड लेयर पे मैंने एक वीडियो लिया है। अभी होता क्या है, वॉच आउट में एक कॉर्नर का इफेक्ट है, कॉर्नर का जैसे ही मैं इफेक्ट ऐड किया, मुझे चार मेरे चार कॉर्नर थे वो हाईलाइट हुए। अभी
मैं ट्राई करूंगा ये वीडियो को यहाँ पे। ठीक है प्रवीण, वो पता चल गया, उसको अभी एक्यूरेट करने की वो जरूरत नहीं है बेसिकली अभी ये अभी। इमेज था, मैंने वीडियो को लिया, वीडियो मेरा यहाँ पे चल रहा है। सो गाइस, यू ऑल कैन क्रिएट मोर इमर्सिव एक्सपीरियंसेस दिस एग्जैक्टली वे, यू नो, फॉर योर क्लाइंट्स एज वेल। मे बी देयर इज अ साइनेज विद अ लार्ज होर्डिंग एंड योर कंटेंट कैन बी ऑन दैट, सो देयर आर लॉट ऑफ क्रिएटिव वेज यू कैन काइंड ऑफ। वो क्रोमा दिखा दे प्रवीण ग्लास का क्विकली। हां ग्लास का फॉर्म, ओके। This also allows the your chroma keying, or you know, if there is a speaker somewhere else and you want to bring it on the screen like a live thing with some other backdrop, then we can also have this chroma. And chroma doesn't have to be only green; it can be done with any color, just like any other chroma function. और ये chroma हमने वही same image के ऊपर कर दिया। एक मेरे पास एक वीडियो है जो ग्रीन की है, बैकग्राउंड उसका ग्रीन है। तो बेसिकली वॉच आउट क्या करते हैं, आपको अलाउ करते हैं आपको ग्रीन कोई भी की निकालने के लिए। ग्रीन जैसे मैं यहाँ पे ग्रीन की निकाल दिया तो ये ऑटोमेटिकली ट्रांसपेरेंट हो गया मेरा कंट्री। लवली। तो ये अभी इसी ये मेरे ख्याल से ये ऐसे इफेक्ट्स वगैरह है जो शायद ही कोई वॉच आउट में यूज करता होगा, क्योंकि जनरली वॉचआउट क्या है, बहुत बड़ा स्क्रीन यूज करो और उसको मल्टीपल स्प्लिट करो, वॉचआउट वही हो गया। बट वॉचआउट बहुत सारे टूल्स है अभी। और एक टूल्स मैं बताता हूँ, एक 3D का एक इफेक्ट है। ये मेरे पास एक .3ds फाइल है यहाँ, राइट। सो ये फाइल मैं यहाँ पे ले लेता हूँ। तो ये 3D मॉडल है बेसिकली राउंड शेप। ये 3D मॉडल है, अगर मैं इसको मूव करूंगा तो ये मूव हो गया। अभी होता रहे। और एक मेरे पास एक इमेज है यहाँ पे, ये इमेज है अर्थ का जी, फ्लैट इमेज है। फ्लैट इमेज है। अभी मैं वॉचआउट में क्या पॉसिबिलिटी कि आप ये इमेज को उठा के यहाँ पे ड्रॉप करो, ये आपका हो गया। So basically, you can make the images to turn out to be 3D as well. Right. पूरा रैप कर दिया उसको। वो रैप कर लेते हैं। और इस पे इसके ऊपर एक लोगो भी ऐड कर सकते हैं। आप लोगो ऐड कर सकते हैं अगर आपको बैकग्राउंड में कुछ ऐड करना है। ये लो बैकग्राउंड में डाल दिया। हो गया 3D, राइट गाइस। सो आल्सो आई लाइक टू मेंशन दैट अपार्ट फ्रॉम यू नो जस्ट हैविंग अ वॉच आउट सॉफ्टवेयर एट योर साइट और एट योर इवेंट, इट्स आल्सो वेरी गुड टू हैव अ गुड वॉच आउट ऑपरेटर्स एंड वॉच आउट ऑपरेटर्स हु आर वेल एक्सपीरियंस्ड, लाइक प्रवीण जस्ट शेयर विद यू गाइस ओवर हियर, लाइक हाउ यू क्विकली जस्ट यू नो यूज सम आइडियाज एंड डिड सम स्टफ हियर क्विकली। यू नीड समबडी हु इज क्विक यू नो ऑन द अपटेक एंड हु थिंक्स ऑन हिज फीट, सो इट्स equal to the strength of the system should be the manpower who kind of is behind it as well. Yes, and we need to think and you know conceptualize karna hai, we need to conceive kuch ideas hai to share karo, we will try to make things happen. It's not ye sab bata dega reason wahi hai sir ki ye sab ideas hum log kahin pe event mein use kar sakte hain, kyunki same cheez ye training mein humko bataya gaya tha but jo training liya uske baad ye kahin use hi nahi ho pa raha hai, right? Okay, abhi main ek layer masking ka ek option hai watch out pe, wo bhi dikha deta hu. Dominic Fernandez says hats off to both the Praveens at Video Waves. Both are great on site. No, we've got, four senior operators. You know, all of them are equally competent. So I think I agree with you, Dominic. Absolutely. You know, we don't have to worry. Okay. Abhi layer masking kya hota hai watch out mein? Kya hai? Mere paas ek Video Waves ka logo hai, jo PNG format hai, uska background transparent hai. Second layer pe maine ek graphic dal diya. अभी वॉच आउट क्या करता है, तो रेंडरिंग करके, तो अगर मैं लेयर मास्किंग डालूंगा क्या हुआ, हाँ ग्राफिक्स उसके अंदर बैठ गया।
Right. So like, you know, aapke paas round shape. So basically, shape guys, typically like a stencil effect. You can create exactly. any sort of stencils which are exactly. there. Exactly. Yeah, yeah. So round shape ya odd shape mein aapka LEDs hai. Kyunki LED do shape mein install hota nahi, wo to square dega. Fir aap uske upar kuch mask lagaoge. To baki ka area mask karne ke liye ye tools bahut aasani se use kar sakte. Also, letter cutting ke upar jab projection mapping karna hai na, tab bhi ye bahut aasan ho jata hai. Right. Okay, so basically एक कार का एक मॉडल है मेरे पास सेम जैसा अपना अर्थ का था. अभी क्या होता है कार में यहाँ पे मेरे पास कुछ फाइल्स है लाइक टायर एक मैश फाइल है मैश. ये कार को जैसे आप कार को ओपन करके जैसे लाइक वैसे ही ये बनाया हुआ है एग्जैक्टली उसके डायमेंशन में कार के. तो अगेन मैं यहाँ पे वो मैश को उठा के अगर बॉडी में डाल दिया उसने बॉडी को ही रैप कर लिया क्योंकि ये जो फाइल है वो तीन लेयर में बना. एक टायर का लेयर है एक उसका ग्लास का लेयर है और एक उसका बॉडी का लेयर है. अगेन मेरे पास टायर है मैं टायर को उठा के टायर पे ड्रॉप कर दिया तो उसने टायर को ग्रैप कर लिया. तो बेसिकली ये टूल्स यूज होते हैं जब आप मैपिंग कर रहे हो. आपके पास 3D मैपिंग करना है. 3D मैपिंग के लिए आपके पास पूरा 3-डायमेंशनल ऑब्जेक्ट है तो 3D में उसका फाइल बना के आप उसको बहुत इजीली आप उसको रैप कर सकते हो और बहुत आसानी से तरह से. ये उसका एक्चुअल मॉडल था गाड़ी का जो हम लोगों ने ट्रेनिंग के टाइम पे हमको दिया था. अगेन यहाँ पे अगर मुझे ग्लास में कुछ विंडोज चलाने तो ये विंडोज चले ग्लास. अगेन वॉचआउट क्या करता है कि आपको प्रोजेक्टर जैसे मैंने स्टेज बनाया तो आपको यहाँ पे 3D प्रोजेक्शन का ऑप्शन देते हैं. जैसे आप प्रोजेक्टर इंस्टॉल करोगे आपको फिजिकली एक प्रोजेक्टर दिखेगा. तो प्रोजेक्टर के आप प्रॉपर्टीज में जाके व्यू में देखोगे तो गाड़ी आपको क्लियर दिखेगी. तो आप ये गाड़ी को जैसे मैं घुमा रहा हूँ वहां पे वो प्रोजेक्टर दिख रहा है. So once the car is mapped, then whatever content we want to run is easy. So the critical part is, you know, the mapping it right. So even ये आपके पास 2-3 projector है अगर आपको mask करना है, so आप mask add कर सकते हो, add left. So जो area मुझे आ रहा है, बाकी का area दूसरे projector पे जा रहा है, तो मैं उसको mask add करके वो area hide कर दूँगा. अब इसमें soft edge और hard edge, ये जा रहा है ये सॉफ्ट एज जा रहा है और ये आएगा ये हार्ड एज आएगा. तो सॉफ्ट एज कहां पे यूज होता है. थोड़े से क्वेश्चंस आ रहे हैं प्रवीण जी की हाउ टू ओवरकम एज ब्लेंड इश्यूज व्हेन कंबाइनिंग मल्टीपल प्रोजेक्टर्स. यही तो है ना मास्किंग से यही हो गया ना. ओके सो गाइस दिस इज एग्जैक्टली हाउ यू नीड टू डू इट. ऑल्सो इस टाइप का प्रोजेक्ट टाइमलाइन क्या होगा ये प्रिपेयर करने के लिए कॉन्टेंट वगैरह सब पूरा मैपिंग लाइक ये 3D या ये कार के बारे में अगर आप बता रहे हैं. बेसिकली क्या होता है सर लाइक अगर कार का ही एग्जांपल दिया तो कार के मॉडल्स तो अपने को मालूम रहते हैं डायमेंशंस. तो उसका 3D फाइल बनाने में ज्यादा टाइम नहीं लगेगा. अगर मैपिंग करना है तो मैपिंग के लिए कितना प्रोजेक्टर से आप मैप कर रहे हो तो बेसिकली समझो ना आपको मेन तो हार्डवेयर इंस्टॉलेशन के लिए ज्यादा टाइम जाएगा जी. बाकी मैपिंग के लिए ज्यादा टाइम नहीं जाएगा. अगर आप टाइम दे रहे हो तो मेरे पास एक प्रोजेक्ट है जो कुवैत में हुआ था जहाँ पे हम लोगों ने 15 बिल्डिंग्स को मैप किया था. हालांकि ये फिक्स इंस्टॉलेशन वाला जॉब था बट कुछ इसी तरीके से 3D मॉडल लेके हम लोगों ने उसको मैप किया था. मैं अभी आपको दिखाता हूं उसके. राइट आई थिंक इट विल टेक अबाउट 10 मिनट्स एक्स्ट्रा. एंड मूविंग ऑब्जेक्ट पे मैपिंग होना पॉसिबल है सर. टेक्नोलॉजी आया है वॉच आउट में लाइव ट्रैकिंग कर सकते हैं. अभी लेटेस्ट ही आया है बट मैंने अभी तक ट्राई नहीं किया. अच्छा हां एक मैं मेरे कुछ प्रोजेक्ट दिखाता हूं जो हम लोगों ने अभी किए हैं. और मैक्सिमम टू मिनिमम साइज एज ब्लेंडिंग के लिए प्रोजेक्टर्स के बीच कितना होना चाहिए सर. हम लोग 20-30% मिनिमम पकड़ते ओवरलैपिंग एरिया. इट इज अबाउट द पिक्सेल्स दैट यू ओवरलैप नो मेनली पिक्सेल हां कितना 256 पिक्सेल ओवरलैप करते हैं. 256 हां 256 ये वो प्रोजेक्ट है जो मैं बोल रहा था जो कुवैत में हो रहा था हमारा. आ रहा है स्क्रीन आ रहा है. हाँ हाँ आ रहा है. ओके सो बेसिकली फिक्स इंस्टॉलेशन का था. इसका जो इंस्टॉलेशन था एक रशियन कंपनी ने किया था. इवन कंटेंट सेटअप पूरा वो लोगों ने किया था. हाँ सडनली 2 साल के बाद उनका कुछ प्रॉब्लम हो गया तो मेरा टास्क ये था कि
जो इनका लाइनअप मिल गया था वो मुझे लाइनअप करके देना था, मेरे लिए एक अच्छा एक लर्निंग पॉइंट था ये। ये देख रहे हैं यहाँ पे ये प्रोजेक्टर से, ये इमेज भी दिखाऊं, सी ये प्रोजेक्टर से, ये ओके ये प्रोजेक्टर से, ऐसे वहां पे अराउंड 60 प्रोजेक्टर लगे हुए और सारे थ्री डायमेंशनल मैपिंग था, सारे का 3D, जैसे मैंने गाड़ी का ऑप्शन बताया था वैसे ये पूरे बिल्डिंग्स का, इन्होंने 15 बिल्डिंग का 15 3D मॉडल बना के हम लोगों ने उसके ऊपर कंटेंट चलाया था, प्रॉपर टू स्केल, परफेक्टली टू स्केल बना के। एग्जैक्टली इसका मैच सी यहाँ पे भी आप देख पा रहे हो, ये प्रोजेक्टर से वहां पे जनरली एक पार्क है, वो पार्क के अंदर इन्होंने एक फिक्स इंस्टॉलेशन किया था। इसका एक वीडियो दिखा था। कुणाल राठौड़ साहब का एक सवाल है कि लाइव शो में कंटेंट लोड कर सकते हैं, एक टाइम था जब नहीं कर सकते थे, तो अभी हो सकते हैं? नहीं नहीं सर, लाइव शो में मैं बताता हूँ, लाइव वॉचआउट आपको अलाव ही नहीं करेगा लाइव शो में, क्योंकि जनरली ये क्या होता है प्रोडक्शन मशीन से आपका सारा डेटा ट्रांसफर होता है डिस्प्ले मशीन में, और जब तक वो डिस्प्ले में नहीं जाएगा तब तक आपको स्क्रीन में दिखेगा नहीं, तो आपको उतना टाइम देना ही। अगर आपके पास लाइव शो है वो भी बताता हूँ मैं क्या करना है, लाइव शो है आपके पास, लाइव चल रहा है, आप कुछ टाइम लेके आ सकते हो, स्क्रीन ब्लैंक नहीं करना आपको, तो यहाँ पे एक ऑप्शन मिलता है, आप उसको ना इन स्टैंड बाय, देखो इन स्टैंड बाय का ऑप्शन है, तो इन स्टैंड बाय को आप उसको रखोगे ये लेयर को, और फिर वॉचआउट में आप जाके उसको स्टैंड बाय मोड का एक ऑप्शन आता है, कंट्रोल बी उसका शॉर्टकट है, तो जैसे आप स्टैंड बाय मोड करोगे जो भी कंटेंट यहाँ पे रहेगा वो स्क्रीन पे दिखेगा, ठीक है? लाइक आपने होल्डिंग स्लाइड डाल दिया तो लेयर वन पे मेरा होल्डिंग स्लाइड आ गया जो स्टैंड बाय मोड पे, तो लेयर वन पे होल्डिंग स्लाइड आ गया तो मैं बैक एंड पे कुछ भी कर सकता हूँ, अपडेटिंग भी कर सकता हूँ, स्क्रीन पे जाएगा नहीं, वो होल्डिंग स्लाइड ही रहेगा। जैसे ही मेरा अपडेटिंग क्लियर हो गया फिर मैं बैक टू स्टैंड बाय मोड से पीछे आ जाऊंगा। तो एक तरीका है जो हम लोग स्क्रीन ब्लैंक नहीं कर सकते, बट अदरवाइज रियल टाइम वॉचआउट में आप कंटेंट डालना वॉचआउट अलाउ नहीं करते। सी बिकॉज इफ देयर इज अ फाइल फॉर्मेट प्रॉब्लम तो फिर पूरा सिस्टम भी क्लैश हो सकता है, सो इट इज एक्चुअली नॉट रिकमेंडेड टू लोड न्यू कंटेंट व्हिच इज नॉट टेस्टेड बिफोर, because we could have problems with the content at the time of actual running, right? And then the blame game starts. So basically, ये content चल रहा है sir. ये around 4, ये जो particular एक model देख रहे हैं यहाँ पे हम लोगों ने 4 से 5 projector use किए थे. एक वॉचआउट सर्वर में कितने प्रोजेक्टर्स तक जा सकते हैं? सर वही मैं बोला ना कि पहले हम लोग 4, अभी 4 का आउटपुट का पॉसिबिलिटी है, 6 का भी है, तो मेरे ख्याल से अभी तक मैक्सिमम 6 ही कर सकते हैं, 6 के ऊपर तक का तो सर्वर अभी तक देखा नहीं है किसके पास। आई थिंक 4 इज इफ वी टॉकिंग इन जनरल टर्म्स टेक 4, हां जनरल टर्म, वेरी फ्यू पीपल विल हैव 6 आउटपुट्स व्हिच कैन एक्चुअली सपोर्ट 4K। ओके चार 4K, 2K वैसा। प्रवीण बाकी इसका एक ये दिखा दे तेरा, जो यू नो वी वन इंटरेस्टिंग एग्जांपल वेयर प्रोजेक्शन एंड एलईडी इज डन इन अ कॉम्बिनेशन, सेम इवेंट प्रोजेक्शन एंड एलईडी विद मैपिंग। तो यहाँ पे क्या था कि ये एक प्रोजेक्ट था, एक अवार्ड फंक्शन था, ये बाली में हुआ था। A lot of people have this question that you know can we do projection and LED together in the same set? Yeah, because I think the intensities would really differ, and I think people want to match that a little. अगर आप सर यहाँ पे देख पा रहे हो तो ये ना दो प्रोजेक्टर स्टैक किए हुए हैं 20-20 के, तो दो स्टैक करके एक इमेज दिया है, यहाँ पे दो प्रोजेक्टर स्टैक करके एक इमेज दिया है, और ये एलईडी स्क्रीन है सेंटर में, यहाँ पे एक एलईडी स्क्रीन है और यहाँ पे एक एलईडी स्क्रीन है, तो कुछ कॉम्बिनेशन में हम लोगों ने कुछ इस तरह चलाया था इसको। कुछ कंटेंट प्रोजेक्टर पे आ रहा है, कुछ कंटेंट एलईडी पे जा रहा है, राइट? बट टोनल डिफरेंस तो रहेगा ना, टोन रहेगा 100% मिलेगा सर, थोड़ा कलर को हमको बैलेंस करना पड़ा, सॉरी ब्राइटनेस को एलईडी प्रोजेक्टर के हिसाब से। और सबसे बढ़िया ये है कि ये वॉचआउट ने इसको ये शो को पर्टिकुलर एज अ केस स्टडी उनके ऑफिशियल फेसबुक पे डाला था, फेसबुक पेज पे डाला था इसको, ठीक है? Next, you can just share a couple. People are asking if they want to see. So, if you got any photographs of some of the events, Praveen, वो भी एक बार शेयर कर दो कुछ. Some interesting setups जो तुम्हारे पास कोई होंगे तो. चलेगा चलेगा. I think ये idea आ गया है लोगों को कि ये कैसे possibility है ये. Friends, I want you all. This is the final part.
There's been a a link shared over here for feedback, so we can kind of better the sessions next time. Have your valuable feedback, how your experience was while attending. So please don't forget to fill in the small survey and submit it at the earliest. Last couple of minutes, and I think we're going to take our last round of questions. So if anyone has questions in relation to any of the open subjects, we have the last 5 minutes for the workshop. So quickly, please post your questions on the chat. Thank you. एक प्रोजेक्ट है यहाँ पे क्या हो रहा है कि ये जो है ये 90 डिग्रीज के पिलर्स खड़े हैं, ये एक वॉल है, फिर सेंटर में एक वॉल है. तो एक कंप्लीट अलग, मतलब नॉर्मल रेशियो से कंप्लीट अलग ये सेटअप है कि 90 डिग्री के पैनल्स लगे हुए हैं, ऊपर एक फ्लैट स्क्रीन है. तो बेसिकली उसका ये प्रोजेक्ट है क्या है कि वॉच आउट में आप वर्चुअल डिस्प्ले भी ऐड कर सकते. सो ये हो गए मेरे वर्चुअल डिस्प्ले, लाइक मेरा एक 90 डिग्री पैनल प्लस मेरा जो नॉर्मल पैनल का मिलके जो साइज हो रहा है वो साइज का एक वर्चुअल. तो यहाँ पे एक दो तीन चार, चार 90 डिग्री के पैनल्स लगे थे, उसके ऊपर एक स्क्रीन था, फिर एक पिलर है. सो ये मैंने यहाँ पे उसके प्रोजेक्ट बनाया हुआ है. तो जो कंटेंट चलेगा वो वर्चुअल डिस्प्ले क्या करता है, ये मेरे फाइनल आउटपुट है जो कंट्रोलर पे, एलईडी के कंट्रोलर पे. इवन आप यहां पे भी देखोगे तो मैंने रिजोल्यूशन रखा है उसका 3840x2160. हालांकि मैं यहां पे पूरा 4K कंटेंट यूज भी नहीं कर रहा हूं, बट मैं हम लोग ये तरीके से काम करते हैं वर्चुअल में कि मैक्सिमम रिजोल्यूशन हम लोग ग्राफिक कार्ड से निकालते हैं और जो कंट्रोलर का मैक्सिमम कैपेसिटी है वो लेके हम लोग उसको रिजोल्यूशन देते हैं. फिर जो एरिया जितना मुझे चाहिए उतना मैं यूज करता हूँ. तो उसमें होता क्या है कि मुझे एग्जैक्ट पिक्सल टू पिक्सल मेरा कंटेंट चलता है और छोटे छोटे फॉन्ट उसमें क्रिकेट नहीं होते. राइट. सो बेसिकली ये प्रोजेक्ट है उसका. इवन ये फाइल भी बना है मेरे ख्याल से 8K में ये फाइल बना हुआ है. 8,604x1. एलईडी में अच्छा एक मिलता है कि आपको उसके पिक्सल्स पता चल दे कि इतने पिक्सल पे आपको काम है. Right. Guys, so I think that's been fairly informative. Thank you, Praveen. आपने काफी डिटेलिंग शेयर किया है. There's a quick question from Tushar, which he's been trying to ask me for a while. You know, he's trying to say, अगर हमने लैपटॉप रखा हुआ है पोडियम पे और पोडियम पे ही लैपटॉप चाहिए स्पीकर को या प्रेजेंटर को, बट कोई रिमोट एक्सेस है उस लैपटॉप को ताकि कंसोल से उस लैपटॉप का कॉन्फ़िगरेशन सेट कर सकते हैं, इज देयर एनीथिंग दिस पॉसिबल? कैन यू टेल अस अबाउट दैट? अभी वीएनसी का एक सॉफ्टवेयर है, वीएनसी सर्वर. जी, क्या करते हैं हम लोग भी ये यूज करते हैं तरीका. पोडियम पे लैपटॉप है, कंसोल पे लैपटॉप है. सो हम लोग यहाँ से बैठ के पोडियम का लैपटॉप ऑपरेट करते थ्रू वीएनसी सर्वर. वो सॉफ्टवेयर आपको प्रेजेंटेशन ओपन करने को अलाउ करेगा. फिर आपको अगर कुछ फाइल्स कॉपी करने हैं थ्रू कंसोल टू पोडियम तो वो भी पॉसिबिलिटी है वीएनसी सर्वर में पॉसिबल. तो हम लोग एक छोटा नेटवर्क सेटअप करते हैं कि एग्जैक्टली उसमें बेसिकली वो नेटवर्किंग ही बोला जाता है. अगर आपने मेडिकल कॉन्फ्रेंसेस में देखा जाएगा तो पर्टिकुलर उनके प्रीव्यू रूम रहते हैं, तो जो भी डॉक्टर का प्रेजेंट प्रीव्यू रूम है प्लस ब्रेकआउट सेशन है, सो वो सारे ब्रेकआउट सेशन के लैपटॉप कनेक्टेड रहते हैं प्रीव्यू रूम में थ्रू नेटवर्किंग. तो जो भी डॉक्टर आएगा कि मेरा ये हॉल ए में है, सो दे उनका वो लोड करेंगे प्रीव रूम में और उसको वहां से सेंड करेंगे. आई थिंक ये जो टिपिकली मेडिकल कॉन्फ्रेंस. एग्जैक्टली एग्जैक्टली. बट अगर आपको लैपटॉप पर्टिकुलर ऑपरेट करना है कंसोल से बैठ के तो आपको वीएनसी सर्वर यूज करना है. वीएनसी सर्वर का सॉफ्टवेयर उसका कुछ सिंपलर सॉल्यूशन नहीं है अगर सिंगल स्पीकर है और उसको आई मीन द क्लाइंट डजंट वांट एनीबॉडी और एनी टेक्नीशियन टू गो ऑन द स्टेज. नहीं सर, अगर आप वीएनसी सर्वर समथिंग सिंपल लाइक जैसे टीम व्यूअर पे करते हैं ऑनलाइन सॉफ्टवेयर है समथिंग सिंपल लाइक दैट. वीएनसी सर्वर टीम व्यूअर जैसे ही हो गया सर, आपको पोडियम पे जाने का जरूरत ही नहीं, आप यहां से बैठ के प्रेजेंटेशन लोड कर. ग्रेट. सो आई थिंक दिस रियली हैज बीन अ इंफॉर्मेटिव सेशन एंड I'm really happy that all of you all have given time over the last 2 days. I hope these days are full of learning for everyone. It's really heartwarming to see the amazing turnout through both days.
cumulatively we've had more than 600 people who've come in three sessions. I think Mr. Kunal Bhatia and the entire team from Video Waves needs to be thanked for putting this together. Thank you all, you know, for being a wonderful audience. The Video Waves team is always available to solve your queries. Feel free to reach out for anything else, any other questions. I have not been able to answer or moderate through this particular session. You can mail it to Mr. Bhatia directly or anyone from the team. Thank you so much. I'm Raghav Roy Kapoor, and it was a pleasure for me to do this. And thank you. Over to you, Kunalji. Thank you, Raghav. Hello, friends. Thank you so much for your participation. And we are, you know, more than happy to do any kind of challenging setups. So you have some different idea and you want to discuss, feel free to call me. You know, I would like to receive more calls for challenging setup rather than understanding the simple aspect ratio. Mera itna height hai, to itna main kitna width rakhu, aur itna width hai, to kitna height rakhu. So call us for some challenging events and situations, and we'll be free to come down for a meeting, or you welcome at our office, and we can discuss the different possibilities and get the best solution. Thank you so much, friends. Please share your feedback, your valuable feedback for this program. Thank you, guys. Thank you, Raghav sir. And if we could just have your team quickly one by one on the, you know, on the screen, and just to say hello to everyone. So it'll be fantastic. All the heroes behind our work, you know, these are the guys who toil day in, day out, the midnight setups, and 5 baje aana hai, aur 4 baje pahunchna hai, aur 4 bajke 5 minute ho gaye to Kunal ji ko phone jayega. So all these things need to quickly be, you know, everyone has to be thanked for the hard work that they all do. You know, it takes a lot of work to put together an event, and I think, you know, all the spokes in the wheel should work together with the same strength. That's how it works pretty much. So thank you all for, you know, being there. Okay. And thank you so much, Raghav, for moderating the show so well. I really appreciate. And also I would like to make a special mention about Tag Labs tech support team who've been working so hard with us to get this flawlessly. My pleasure, sir. For free shows, I'll do anything, sir. For free shows, I'll do anything. You're so kind of you to offer me 2 free shows for this. I'm happy to host your session every year for 2 free shows. But no, guys, just kidding. Welcome. Thank you so much, and have a good evening. Bye-bye. Bye, everyone. Bye.